ये जो फ़ैन है स्टूडियो मॉडल, इसके अंदर पहले प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा देखने को मिलते थे। फाइबर बॉडी था, कभी कभार डैमेज होते थे उसमें, ऐसे कुछ प्रॉब्लम्स भी देखने को मिले हैं। उसके बाद कुछ नया मॉडल में सुधार किया है। तो आपको हम कुछ दिखाते, आप देख लो। तो आपको हम जो भी दिखा रहे हैं रियल है। पहले जो स्टूडियो मॉडल था उसका फैन का जो ब्लेड है ना, उसमें कुछ अलग ही था। तो अभी उसमें कुछ चेंज है। तो ऐसे जानकारी आपके साथ कोई शेयर नहीं करते हैं, तो आपके साथ हम जो रियल है वही शेयर कर रहे हैं, आप देख लो। तो कंपनी आपके लिए मॉडिफाई कर रहा है, उसमें जो प्रॉब्लम्स है ना उसको देख के ठीक कर रहे हैं। तो कंपनी चाहता है आपके लिए बढ़िया सा फैन मेक करे। दूसरे कंपनी ऐसे नहीं करते हैं, तो करते हैं तो आपको पता चलते हैं। तो इसमें किए हैं, मेरे को अच्छा लगा तो इसलिए हम शेयर किए हैं। तो जो रियल है आपके साथ शेयर कर रहे हैं, झूठ मूठ के कुछ भी जानकारी नहीं है। ये जो फ़ैन है इसके अंदर पहले बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम देखने को मिलते थे। बहुत ही अच्छे फ़ैन है, बहुत ही महंगे हैं, बहुत ही स्टाइलिश है, आप बहुत ही अच्छे आपको देखने को मिलते हैं। इसके अंदर भी बढ़िया एक मैग्नेट फिटिंग की है। इसमें बैरिंग फिटिंग्स भी बहुत ही अच्छे है। इसमें डबल बैरिंग ऊपर की ओर फिटिंग है। ऐसे कुछ महंगे मशीन के अंदर ऐसे बैरिंग फिटिंग्स होता है। कुछ ऐसे फैन है बैरिंग फिटिंग्स दो एक साथ कर देते, इसमें गैप है। गैप होने के बाद क्या होता है, इसमें थोड़ा सा जायगा ज़्यादा लेता है। ज़्यादा गैप होंगे तो इसमें पकड़ भी बढ़िया होगा। बैरिंग का फिटिंग्स बहुत ही अच्छे बनाए हैं। देखिए पहले जो फैन था उसके बाहर वाला हिस्सा फाइबर का देखने को मिलते हैं। बाहर फाइबर होने की वजह से इसमें वाइब्रेशन ज़्यादा होते थे। वाइब्रेशन क्यों होता है हम वो भी आपको शेयर करते हैं। इसमें ब्लेड बाहर की ओर फिटिंग है, तो ऐसे फिटिंग होने पर इसमें क्या होता है, फाइबर के ऊपर ब्लेड इसमें खूब टच हो जाता है। कभी कभार ब्लेड का जो फिटिंग्स है ना कुछ आपको अलग देखने को मिलते हैं। ब्लेड को थोड़ा नीचे का लेके आया है, उसमें आपको जहाँ पे फिटिंग होता है ना ऊपर और फिटिंग होता है, फैन का जो डाना है ना उसको बैंड करके नीचे लेके आए ऐसे। तो ऐसे फिटिंग आपको देखने को मिलते हैं। तो ऐसे फिटिंग होने के बाद क्या होता है, फैन जब मूव करते हैं उसमें वाइब्रेशन होता है। वाइब्रेशन ज़्यादा होने की वजह से फाइबर डैमेज प्रॉब्लम देखने को मिलते हैं। तो ये ओल्ड फैन के अंदर आपको ऐसे फिटिंग देखने को मिलते हैं। इसमें और एक प्रॉब्लम देखने को मिलते हैं, इसमें एक कवर लगा हुआ है। वाइब्रेशन ज़्यादा होने की वजह से कवर भी टूट जाता है, तो साउंड करते हैं। तो ये डैमेज क्यों होता है, फैन का जो फिटिंग से सही नहीं होने की वजह से ऐसे प्रॉब्लम होते थे। तो कंपनी ने उसमें भी सुधार किया है। ब्लेड का जो फैन है उसको अंदर बैठाया है, एल्यूमिनियम का बॉडी बनाया है। तो ऐसे फिटिंग पहले फैन के अंदर देखने को मिलते थे स्टूडियो मॉडल में, आप भी जो मिलते हैं ना वो थोड़ा चेंज आपको देखने को मिलते हैं। इसमें बीच वाला जो फाइबर है ना कभी कभार अंदर टूट के बाहर गिर जाते थे। जो इसमें पीसीबी फिटिंग था वो भी कभी कभार गिर जाते थे बहुत ज़्यादा यूज़ करने पर। इसमें क्लीन नहीं करते हैं तो इसमें धूल जम जाते हैं, बढ़िया से पंखा घूमते नहीं है, थोड़ा बहुत वाइब्रेशन करते हैं। आपको भी ध्यान रखना है, ज़्यादा इसमें डस्ट भर जाए इसको क्लीन कर लेना है, तो बढ़िया से चलेगा, कुछ भी प्रॉब्लम्स नहीं होंगे। तो आपको भी ध्यान रखना है। आप बढ़िया से फैन को यूज़ करना चाहते हो तो बढ़िया से उसको ध्यान रख के आपको चलाना है। वारंटी मिलते हैं तो आपको भी थोड़ा सावधानी बरतना है। फैन का जो फिटिंग्स है आप खुद देखो, इसमें क्या किया है, ब्लेड को थोड़ा ऐसे मूव करके लेके आए। जब ऐसे होता है ना उसमें क्या होता है, जब भी फैन चलेगा उसमें वाइब्रेशन होंगे। ये जो फिटिंग है सही नहीं है। तो उसके बाद कंपनी क्या किया आप खुद देखो। इसमें बॉडी कुछ अलग है, ऊपर और आपको स्क्रू नहीं है, इसमें काट करके बीच में इसमें एक फिटिंग्स अलग बनाया है। फैन बढ़िया से फिटिंग होंगे, अब बढ़िया से इसमें चलेंगे। तो पहले फैन का फिटिंग कुछ अलग था, अभी जो मिलता है ये अलग है। तो हमेशा आपको ऐसे फिटिंग वाला फैन को खरीदना है। ओल्ड मॉडल खरीदेंगे तो उसमें प्रॉब्लम देखने को मिलेंगे। जो भी प्रॉब्लम्स था आपके साथ शेयर किए। तो आप हमेशा बढ़िया एक फ़ैन को खरीदना चाहते हो तो थोड़ा देख के खरीदना। ओल्ड मॉडल ना खरीदे, नया मॉडल खरीदना। हमेशा शॉप से खरीदना, ऑनलाइन पर खरीदेंगे तो प्रॉब्लम देखने को मिलेंगे। तो आपको फिर भी लग रहा है ऑनलाइन पर खरीदना है, आप खुशी से खरीदो। आपका प्रॉब्लम्स है तो मेरे को जो जानकारी मिला था आपके साथ शेयर किए।